અખંડ સેના દ્વારા ભવ્ય દિવ્ય રેલીનું આયોજન કરવામાં આવ્યું રામનવમી ના શુભ અવસરને લઈને સમગ્ર વાતાવરણ રામમય બની ગયું હતું મંદિરોમાં ભીડ જોઈએ અને રસ્તા ઉપર મોટી સંખ્યામાં ભક્તો હાથમાં કેસરી ધ્વજ અને જીભ પર જય શ્રી રામના નારા સાથે ઠેર ઠેર રામ નવમી ઉજવાય છે ત્યારે સુરતના નવાગામ ડિંડોલી વિસ્તારમાં રામ નવમી નિમિત્તે અખંડ રાષ્ટ્રીય સંકલ્પ સેના દ્વારા ભવ્ય દિવ્ય રેલીનું આયોજન કરવામાં આવ્યું હતું જેમાં દસ થી પંદર હજાર ભાવિક ભક્તોએ આ રેલીમાં જોડાયા હતા અને ડીજેના તાલે જમ્યા હતા આ રેલી સુમુખ સર્કલ નુક્કડચાથી શરૂ થઈને આરજેડી થઈને માર્ક પોઈન્ટથી સૂર્યમુખી હનુમાન મંદિર સુધી સંપન્ન કરવામાં આવી હતી આ કાર્યક્રમના મુખ્ય મહેમાન ધારાસભ્ય સંગીતા પાટીલ

आखा नवागाम डिंडोली भगवामय हो गया ऐसा यहाँ लग रहा राम नवमी के निमित्त भव्य दिव्य रैली का यहाँ आयोजन उमेश भाई तिवारी और उनके टीम के सभी साथियों के तरफ से रैली का आयोजन किया गया है शोभा यात्रा बहुत जबरदस्त निकलने वाली है वातावरण भी भगवा मई यहाँ डिंडोली में उन्होंने कर दिया है बहुत अच्छी तरह से क्या संदेश देना चाहते हैं राम प्रभु रामचंद्र भगवान इतने दिन तक टेंट में बैठे थे नरेंद्र मोदी साहब ने जो संकल्प लिया था कि मंदिर वही बनाएंगे नरेंद्र मोदी साहब ने वो करके बताया नहीं प्रभु रामचंद्र जी को भव्य महल में जो बिठाया है उसकी खुशी दुगना हो गई है बोले आज राम रामनवमी है राम जन्मभूमि राम राम भगवान का जन्म हुआ है लेकिन ये कार्य देखे लोगों की खुशी दुगनी हो गई है बहुत अच्छा माहौल विस्तार में बना है जी आपका नाम डॉक्टर कमलेश मिश्रा कार्यक्रम किस तरह का क्या आ, आ, ये कार्यक्रम भगवान राम के ऊपर है हमारे भगवान राम इतने सालों टेंट में रहे आज पहली बार हम उनका रामनवमी के रूप में बड़े धूमधाम से संगठन के माध्यम से हम उनका उत्सव मना रहे हैं तरह का आयोजन किया जाएगा एक तो दूसरे को जोड़ने के लिए भाईचारा के लिए भगवान राम का तो भाईचारा और अपने संबंध के लिए प्रगाड़ रहे राम के में तो चलने के लिए अग्र हो भाई में भाई का प्रेम परस्पर हो व्यवहार हो एक दूसरे का संबंध व्यवहार अच्छा हो उमेश जी क्या कार्यक्रम है कितना भव्य कार्यक्रम के आयोजन किया है रामनवमी के अवसर पर एक शोभा यात्रा का आयोजन किया गया है और यहाँ पर कम से कम चार से पाँच हजार पब्लिक की आशा है की भाई शोभा यात्रा को सफल बनाएंगे सब मिलकर यात्रा कहाँ से कहाँ तक जाएगी यात्रा सुमुख सर्कल नुक चार से स्टार्ट होगी आर जे डी होकर मार्क पॉइंट होकर और पूर्णावती है अपना सूर्य मुख्य हनुमान मंदिर पर इस कार्यक्रम में मुख्य मेहमान कौन आए हैं इस कार्यक्रम में मेहमान हमारे लोग धारा सभ्य संगीता बेन पाटिल जी અમારા વિડીયો ની નવી નવી અપડેટ મેળવવા માટે સબસ્ક્રાઈબ કરો માનવ પ્રભા ન્યુઝ ચેનલ ને આઇકન ક્લિક કરો લેટેસ્ટ વિડીયો સૌથી પેલા મેળવવા માટે